तो हम आए हैं यहाँ पे मंदिर में, जहाँ पे जानवरों का इस्तेमाल किया जा रहा है एनिमल अब्यूज़ की तरीके से, बोल सकते हैं इसको। अभी भी एनिमल्स को देखिए यूज़ कर रहे हैं एज अ व्हीकल। यहाँ पे मंदिर है और मंदिर में भी इस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। फटाफट चलो दर्शन करो भगवान के। मतलब सब चल चल आगे भी वही हाँ पानी चौदह ध्यान में रखिए, कोई 9 को भूलना है, 14 को ध्यान में रखना है। कैसे रखेंगे हम हमारे शास्त्र सनातन धर्म के?
है।